भाई आप लोगों के। आज चलती हैं क्या छोटी सी राइड में 4-5 भैया वगैरह के साथ अपने। जल्दी से मीटिंग लोकेशन पे पहुंचते हैं। मीटिंग पॉइंट पे पहुंच के दिखाता हूँ कौन सी बाइक आज आ रही है। तब तक के लिए बने रहो चैनल पे भाइयों अपने। और कहाँ और बढ़िया बढ़िया शॉट्स मिलेंगे आज। देखते रहना ब्लॉग को पूरा ढंग से। जस्ट अभी पहुँचने वाले अपनी लोकेशन के पास इंदिरापुरम में। आवाज़ में चेंज थोड़ा सा डिफरेंस पता चल रहा होगा अगर माइक एडजस्ट कर पा रहा होगा प्रॉपर, बट आवाज़ में बहुत चेंज है यार पहले से। ये यार बेरेली सबसे स्वीटेस्ट साउंडिंग इनलाइन 4। और आज अभिषेक भैया हमारे KTM 390 एडवेंचर पे। सुबह सुबह ना यार मज़ा आता है, मतलब आप राइड पे जाओ, इतनी मस्त हवा चल रही है यार। ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ, धूप भी नहीं है, गर्मी भी नहीं है, परफेक्ट कंडीशंस टू राइड। रात में राइड करना सेफ नहीं है यार, गड्ढे वड्ढे दिखते नहीं है और बिना बात के कोई रिम या अलॉय विंडो से अच्छा सुबह इस टाइम पे राइड करो जब ज़्यादा गर्मी भी नहीं है और एनर्जी एकदम प्यारा है। और ये गई ZX 6R, अभी साइलेंट है बट बीस्ट है ये। अगर अभी तक RX 100 वाली वीडियो नहीं देखी तो ऊपर मैं लिंक डाल दूंगा उसका और आई बटन में दिख जाएगी आप लोगों को, जाके वो भी चेकआउट करो यार। बहुत अच्छी अपने भाई ने बनाई है, सूर्य भाई ने। बेनेली 300 कह रहा था, लो बेनेली 600 है भाई। सबसे तगड़ी साउंडिंग मशीन। क्या मस्त साउंड है यार, मतलब ओ हो भाई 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 भाई, क्या मस्त आवाज है भाई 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 भाई, बहुत हार्ड। यहाँ थोड़ा रिएक्शन देख सकते हो।
मज़ा आ गया भाई। ये भाई किसी को भी लेनी हो ना ज़रूर कंसिडर करना भाई। अगर तुम्हें इनलाइन 4 की आवाज़ के लिए चाहिए तो इससे बेस्ट बाइक मेरे को नहीं लगता कि मतलब कोई इससे स्वीट साउंडिंग मशीन तुम्हें मिलेगी इस रेंज में, इस बजट में। एक्सेल X55, एक्सेल X60 कुछ भी लगवा लो, सब में इतनी प्यारी चलती है ना ये। अभी तुमने मार्केट का रिएक्शन तो देखा ही था कि क्या रिएक्शन आया है। लोग देखते हैं भाई मुड़ मुड़ के, नो डाउट देखते हैं। यहीं पे एंड करेंगे यार इस ब्लॉग को। ऐसे ही थोड़े बहुत इंटरेस्टिंग ब्लॉग देखने के लिए, मोटो ब्लॉग और हमारी ब्रेकफास्ट राइड और संडे राइड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो और शेयर कर देना वीडियो जो आने वाली है। और आगे वाली के लिए स्टे ट्यून्ड रहना, घंटे का आइकन भी दबा देना ताकि आगे फ्यूचर अपडेट जैसे जैसे आए वीडियो आए तो सबसे पहले तुम लोग देख पाओ। ओके गाइस, थैंक यू, that will be all from my side. Till then, ride hard, ride safe.